Hello Z family, welcome back to another amazing and interesting vlog of Z Cine। आज मैं करने जा रही हूँ इस माइक का बोया BY-M1 का रिव्यू और इसकी कनेक्टिविटी विद कंप्यूटर और विद मोबाइल। रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ वो डिस्कस करना चाहती हूँ। तो हुआ ये कि कुछ दिन पहले मैं जब सुबह उठी तो मेरे गले में दर्द हो रहा था और मुझे परेशानी हो गई कि कहीं मुझे कोरोना तो नहीं। फ़ौरन मैंने नाश्ता करने के बाद कोरोना के सिम्टम्स देखे तो उनमें उन सिम्टम्स में से एक सिम्टम ये भी था कि अगर कोरोना हो तो मे भी आपकी सोर थ्रोट आपको फील हो। तो मेरी परेशानी और ज़्यादा डबल हो गई कि खुदा ना खासा मुझे भी कोरोना ना हो गया हो। तो मैंने घर में डिस्कस किया, हम ये भी परेशान हुए, डिसाइड हुआ कि शाम को हम जाएंगे इसका चेकअप कराने। तो लेकिन जब थोड़ी देर बाद मैंने फील किया तो मुझे पूरे गले में पेन नहीं थी, जस्ट एक जगह पे जैसे कि वो कहीं छाला बना हुआ हो अलग में, तो वहाँ मुझे पेन थी। थोड़ा बहुत गले में भी दर्द था। तो मैंने सोचा कि मे बी मैं ये कोरोना की वजह से चीज़ें गर्म खा रही हूँ, जैसे कि कहा जाता है कि गर्म पानी पिए, कॉफ़ी पिए। कोरोना भगाने के लिए मैंने गर्म चीज़ें लेना स्टार्ट की, जैसे कि कहते हैं कि आपने गर्म पानी में अदरक डाल के उसे गर्म करके तो वो पीना है, या फिर आप गर्म पानी में शहद लें। जब इतनी गर्म चीज़ें लेना शुरू कर दी तो उससे मेरा गला पक गया और उससे उसकी वजह से जो है वो मुझे पेन थी काफ़ी ज़्यादा, तो मैं बोल नहीं सक रही थी। तो फाइनली डिसाइड ये हुआ कि ये गर्मी की वजह से गला पका है, खुदा ना खासा कोरोना नहीं है। तो मैंने उसके बाद ठंडी चीज़ें ली, जैसा कि कोल्ड कॉफ़ी, मिल्क शेक और ठंडा पानी, ठंडे शरबत और दूध सोडा और इस तरह की मैंने ठंडी चीज़ें ली हैं। तो उसके बाद मेरा गला अल्लाह का शुक्र है कि काफ़ी बेहतर हो गया है। शुक्र है मुझे कोरोना नहीं है। तो अब मैं आपको सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि अगर कोरोना के दिनों में कहा जाता है कि आप गर्म चीज़ें लें तो आप उतना ही गर्म लिक्विड लें, उतना ही लें जितना कि आपका उससे गला बर्दाश्त कर सके, इतनी गर्म चीज़ें लें। ये ना हो कि आप हर दिन में 3-4 दफ़ा जो है वो गर्म लिक्विड लें और आपका गला पक जाए, जैसा मेरे साथ हुआ। तो आपने उतना लेना है जो आपके लिए बर्दाश्त हो। लेकिन मैं ये नहीं कहती कि आप बिल्कुल ना लें, आपने लाजमी कोई ना कोई गर्म लिक्विड अपने डेली रूटीन में शामिल करना है। और गर्म पानी में शहद तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, ये आपने लेनी है। तो ये होगी बात जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रही थी। इसके बाद मैं आप स्टार्ट करती हूँ रिव्यू। ये है हमारे माइक की स्पेसिफिकेशंस और अब हम चलते हैं इस माइक की सेटिंग की तरफ। ये मोबाइल के लिए आपको क्या सेटिंग करनी है और कंप्यूटर के लिए इसको कनेक्ट करने के लिए क्या सेटिंग करनी होगी। तो लेट्स गो। ये देखिए ऊपर मेंशन हुआ है कि पॉजिटिव साइड आपने बैटरी के ऊपर रखनी है और नेगेटिव नीचे। तो ये इस तरह से आपने इसमें डालना है, उल्टा नहीं डाल देना। ये मैं इसको बंद कर रही हूँ। इसका ये अडाप्टर रेडी हो जाएगा। ये बना हुआ मटेरियल प्लास्टिक के मटेरियल का ये बना हुआ अडाप्टर। ये इसकी वायर जो है ये 6 मीटर इसकी लेंथ है। तो मैंने थोड़ा सा भी खोला था, मैं कंप्यूटर से कनेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए आपको इसका बटन कैमरा की तरफ करना होगा, और अगर आपने इसे कनेक्ट करना है मोबाइल से तो ये ऑफ या स्मार्टफोन लिखा हुआ है, तो आपने यहाँ पे बटन को नीचे कर लेना जैसा कि अभी हुआ है। ये माइक्रोफोन अगर आपने अपने आईफोन में कनेक्ट करना है तो उसके लिए आप ये डायरेक्ट उसमें कनेक्ट नहीं कर सकते। उसके लिए आपको अडाप्टर केबल की ज़रूरत होगी, क्योंकि कल मैंने बहुत कोशिश की थी इसको आईफोन में कनेक्ट करने की, लेकिन वो नहीं हुआ। तो जब मैंने रिव्यूज़ देखे तो मुझे पता चला कि उसके लिए अडाप्टर केबल क्या होना ज़रूरी है। पीसी में और एंड्रॉयड में ये डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। बस उसमें कुछ सेटिंग की ज़रूरत है,
अगर आपने इसको एंड्रॉयड में यूज़ करना है तो उसके लिए एक ऐप है ओपन कैमरा, वो इंस्टॉल करें। उसके बाद उसकी सेटिंग में जाके वीडियो सेटिंग सेलेक्ट करें, देन ऑडियो सोर्स, और उसके बाद आपने एक्सटर्नल माइक की ऑप्शन चूज़ कर लेनी है। इससे आपका माइक काम करना स्टार्ट कर देगा। मोबाइल से ये मैंने अपनी ऑडियो रिकॉर्ड की है, तो ये विदाउट माइक आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं। तो जिस डिस्टेंस पे मैं अभी खड़ी हूँ, इसी डिस्टेंस पे मैं आपको भी माइक कनेक्ट करके तो फिर उसकी आवाज़ सुनाती हूँ कि क्या डिफरेंस आया है। अभी मैं उसी जगह पे खड़ी हूँ जहाँ मैं पहले खड़ी थी जब मैंने माइक कनेक्ट नहीं किया हुआ था। तो अब आप चेक करें कि माइक कनेक्ट करने के बाद अब आवाज़ में कितना फ़र्क आया। तो ये था हमारा साउंड टेस्ट ऑन मोबाइल। कंप्यूटर के मैं पास आ गई हूँ, CPU के पास। तो आप देखें कि यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं। एक तो ये हेडफोन के लिए प्लग इन करने के लिए यहाँ पे जगह है, और एक यहाँ पे है माइक बना हुआ। तो आपने इसका प्लग इस माइक वाले में इंसर्ट करके, तो बाकी सेटिंग मैं आपको अभी दिखाती हूँ। अब इसकी सेटिंग के लिए आपने जाना है कंट्रोल पैनल में। यहाँ से हार्डवेयर एंड साउंड सेलेक्ट कर लें, देन साउंड्स, और यहाँ पे है रिकॉर्डिंग, साउंड्स, कम्युनिकेशंस। तो आपने रिकॉर्डिंग में जाके, तो ये मैंने तो इसकी सेटिंग की हुई है। अगर आप चाहते हैं इसकी सेटिंग में जाना तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन में जाके सेटअप माइक्रोफोन्स, यहाँ पे डेस्कटॉप माइक्रोफोन सेलेक्ट करें, नेक्स्ट, यहाँ भी आपने नेक्स्ट। यहाँ पे ये जो बोल्ड करके लिखा हुआ है इसको मैंने रीडिंग करनी है। Peter dictates to his computer. He prefers it to typing and particularly prefers it to pen and paper. तो ये हमने बोल के चेक कर लिया। अब नेक्स्ट, कहाँ गया कर्सर, ये फिनिश, ये कॉन्फ़िगरेशन हो गई। इसे भी आप बंद कर दें। देन जाएं कंट्रोल पैनल की प्रॉपर्टीज़ में, लिसन, लेवल्स में चेक करें। ये माइक्रोफोन का लेवल फुल कर दें। अगर आपने बूस्ट, आप चाहते हैं कि नॉइज़ कुछ कम हो, बल्कि नॉइज़ ज़्यादा किसी को अच्छी नहीं लगती, तो इसको आपने कम पे ही रखना है और ओके कर दें। ये इसकी प्रॉपर्टीज़ कंप्लीट हो गई और ये आपका माइक्रोफोन इंस्टॉल हो गया। ओके, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब हम माइक टेस्टिंग करते हैं। ये मैंने फिल्मोरा ओपन किया हुआ है। यहाँ पे जाके मैं अपनी ऑडियो रिकॉर्ड करूँगी। म्यूट को आपने अनचेक कर देना है और यहाँ से रिकॉर्डिंग स्टार्ट करनी है। ये देखें जी, ये ऑडियो मेरी रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गई। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और रिव्यू पसंद आया है और बोया माइक्रोफोन पसंद आया है तो आप इसे परचेज़ करें। बहुत रीज़नेबल प्राइस पे मुझे मिला, और मैं आईफोन में भी अपना कनेक्ट करने की कोशिश करूँगी, लेकिन वैसे एंड्रॉयड में ये बगैर किसी केबल के भी कनेक्ट हो जाता है। आईफोन के लिए अडाप्टर की केबल ज़रूरी है। ओह हाँ, मैं आपको ये सुना दूँ कि मेरी ऑडियो रिकॉर्ड कैसी हुई है। मैं आपको अभी सुनाती हूँ। ये ऑडियो मेरी रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो गई। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और रिव्यू पसंद आया है और बोया माइक्रोफोन पसंद आया। चलें जी, ये चेक भी हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। मैंने ये एक नया सेगमेंट स्टार्ट किया है, #CZ Comment to Zini।
इस सेगमेंट में हम प्रीवियस वीडियो का सबसे बेस्ट कमेंट डालेंगे। लेट्स सी आज के विनर कौन है, तो चलें देखते हैं। It's not a game, it's a rap.